घूमते भाई भूख लग गया है, चलो अभी नाश्ता कर लेते हैं, खमन और साथ में जलेबी। नाश्ता पूरा खत्म होने के बाद अभी हो गया भाई टाइम लेजर शो का, लाइट एंड साउंड शो का। तो भाई यहाँ का पहले तो व्यू देख सकते हो, नाइट में ऐसा भी होता है। इसके बाद में अब हमारी खुशी लगने वाली है डांस में। Fox with the favorite, fox what it's right. Fox with the favorite, fox what it's right.